So now we'll be studying about social exclusion. See, poverty and social exclusion, they are interlinked, right? But most of the researchers, social researchers, or the policy makers, they have started, especially in the advanced or developed countries, they have started shifting their attention from the concept of poverty to the concept of social exclusion, right? Now, social exclusion kya hai? See, social exclusion is a process, right? ION जहाँ भी आ जाता है, rationalization, bureaucratization, this is a process, right? Ism, ideology. Social exclusion is a process through which individuals or group of individuals, right? So it is either related to individuals or group of individuals who have certain identities, right? They are partially or wholly excluded, right? So their exclusion might be partial, right? Or their exclusion might be total, or it might be they might be wholly excluded from full participation in society, its processes and institutions, right? So yahan pe degree of participation matters, right? Some people will be partially excluded from their participation in the society, its processes and institutions, and some people will be fully excluded from their participation in the mainstream society, right? So there is a degree of participation. Another question that comes here is ki how should we practically see social exclusion? Theek hai, सी एक एग्जाम्पल मैं आपको देखता हूँ. फॉर एग्जाम्पल वुमेन, राइट? जेंडर आइडेंटिटी के बेसिस पे, राइट, वुमेन आर नॉट अलाउड टू फुली पार्टिसिपेट इन सोसाइटी, इट्स प्रोसेसेस एंड इंस्टीट्यूशंस, राइट? देयर आर सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस ऑन देयर मोबिलिटी. फॉर एग्जाम्पल, स्कूल अगर दूर है तो जो स्कूल, जो कि एक मेजर इंस्टीट्यूशन है, एजुकेशन एक मेजर इंस्टीट्यूशन है सोसाइटी का, राइट, सम गर्ल्स आर डिनाइड दिस पार्टिसिपेशन इन स्कूल्स, राइट? और वर्क प्लेसेस, दे आर नॉट अलाउड टू वर्क, दे आर डोमेस्टिकेटेड, राइट? सिंस दे आर डोमेस्टिकेटेड, दे आर नॉट एबल टू पार्टिसिपेट इन द इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस ऑफ द सोसाइटी, राइट? सिमिलरली political exclusion, they might also suffer from political exclusion, right? For example, not able to contest elections, right? Even if you see in the local panchayat elections, it is the seats which are reserved for women, even though women are contesting elections, right? Even though they are the face, but the actual person who is engaged in this entire election process, who is campaigning and mobilizing votes, is the husband of that particular woman, right? Or even in the functioning of panchayat, it is the husband who will be working, not the woman, right? So that is a kind of a political exclusion. Or political exclusion ko aap ye bhi dekh sakte ho ki how many women MPs are actually there in our parliament, right? So women's participation in the political sphere is still low. Theek hai. ऐसे ही आप सऊदी अरेबिया में देखो तो कुछ टाइम पहले तक क्या है, दे आर नॉट अलाउड टू ड्राइव. इट सीन्स दे आर नॉट अलाउड टू ड्राइव, हाउ कुड दे बी फुल्ली पार्टिसिपेटिंग इन सोसाइटी? दे आर नॉट अलाउड टू होल्ड एडमिनिस्ट्रेटिव पोजिशंस, सो यू आर बीइंग एक्सक्लूडेड फ्रॉम एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस ऑफ द सोसाइटी, राइट? सो दिस इज हाउ एक्सक्लूजन वर्क्स. सो एक्सक्लूजन, सोशल एक्सक्लूजन इज अ प्रोसेस थ्रू विच इंडिविजुअल्स और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स आर पार्शियली और होली एक्सक्लूडेड from their full participation in society, its processes and institutions. ठीक है, तो see यहां पे क्या है, Durkheimian, Durkheim's के perspective से देखते हैं, right? Durkheim ने ऐसे कोई इसका कोई perspective नहीं है दिया था, लेकिन social exclusion as a policy measure, right? इस पर सबसे पहले focus गया था फ्रांस में, right? और जो फ्रांस के जो major theorist हैं, right? French theorist Durkheim, तो वहां से कहीं ना कहीं Durkheimian पर्सपेक्टिव इन्फ्लुएंस्ड द कंसेप्चुअलाइजेशन ऑफ सोशल एक्सक्लूजन. ठीक है,
तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं फ्रॉम पर्सपेक्टिव ऑफ डोर्काइम, लैक ऑफ प्रॉपर इंटीग्रेशन, राइट, इफ यू आर नॉट प्रॉपरली इंटीग्रेटेड इनटू द सोसाइटी और वीकर सोशल बॉन्ड्स बिटवीन द एक्सक्लूडेड एंड द मेनस्ट्रीम सोसाइटी, राइट. सो योर लैक ऑफ टोटल पार्टिसिपेशन, दैट इज इफ यू आर एक्सक्लूडेड. सी, एक्सक्लूजन की भी डिग्री होगी, पार्टिसिपेशन की भी डिग्री होगी. व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट एक्सक्लूजन, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट फुल एक्सक्लूजन और पार्शियल एक्सक्लूजन. इट कुड बी पार्शियल एज वेल एज फुल, राइट. सो देर इज अ डिग्री ऑफ एक्सक्लूजन और पार्टिसिपेशन, राइट. सो यहाँ पे डोर्काइम्स के पर्सपेक्टिव से अगर हम देखते हैं, एक्सक्लूजन इज देयर लैक ऑफ प्रॉपर इंटीग्रेशन इनटू सोसाइटी, राइट, वीकर सोशल बॉन्ड्स विद द सोसाइटी. अगर मैं आपको बात करूं कि इथनिक माइनॉरिटीज, राइट, हमने इथनिसिटी पढ़ा था, इथनिक माइनॉरिटीज लेट्स से इन वेस्टर्न कंट्रीज, राइट, फॉर एग्जांपल बांग्लादेशीज और पाकिस्तानीज इन ब्रिटेन, राइट, सो दे आर नॉट टोटली इंटीग्रेटेड इनटू द सोसाइटी, राइट, दे आर पार्शियली एक्सक्लूडेड फ्रॉम द फुल पार्टिसिपेशन इन सोसाइटी इन विच दे लिव, राइट. दैट इज वाई दे इवॉल्व देयर ओन डिस्टिंक्ट सब कल्चर, देयर ओन कल्चरल वैल्यूज एंड नॉर्म्स, राइट, विच आर डिस्टिंक्ट फ्रॉम द मेन स्ट्रीम सोसाइटी. तो हम बोल सकते हैं दे आर नॉट प्रॉपरली इंटीग्रेटेड इन टू द सोसाइटी. इफ दे आर नॉट प्रॉपरली इंटीग्रेटेड और दे आर नॉट, देयर सोशल इंक्लूजन लैक्स, इट मीन्स दे आर एक्सक्लूडेड टू सम एक्सटेंट, राइट, एंड दिस एक्सक्लूजन विल रिफ्लेक्ट इन देयर इकोनॉमिक पॉलिटिकल सोशो कल्चरल डेप्रिवेशंस, राइट. ब्लैक्स सिमिलरली, इथनिक माइनॉरिटीज सिमिलरली, ब्लैक्स इन अमेरिका एंड इथनिक माइनॉरिटीज लाइक आई टॉक्ड अबाउट पाकिस्तानी बांग्लादेशीज, राइट, दे आर लिविंग इन देयर ओन कम्युनिटी, राइट, इन देयर ओन नेबरहुड्स, गेटोवाइजेशन, गेटोज में रहते हैं वो, राइट, तो वहां पे भी देर इज नो फुल पार्टिसिपेशन, राइट. सो देर इज अ, देर आर, दिस इज अ लैक ऑफ प्रॉपर इंटीग्रेशन और वीकर सोशल बॉन्ड्स बिटवीन द एक्सक्लूडेड एंड द मेनस्ट्रीम सोसाइटी. और अकॉर्डिंग टू डोर्काइमियन पर्सपेक्टिव, राइट, और इवन जनरली देर इज अ कंसेंसस अमंग द स्कॉलर्स दैट सोशल इंक्लूजन एंड सोशल एक्सक्लूजन आर टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन. ग्रेटर द सोशल इंक्लूजन, लेसर विल बी द सोशल एक्सक्लूजन, राइट. सो सोशल इंक्लूजन इन इज डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ सोशल एक्सक्लूजन, राइट. सो द फोकस ऑफ थियरिस्ट इज ऑन सोशल एक्सक्लूजन एंड उसी का जो कॉम्प्लीमेंट्री पार्ट होगा दैट इज सोशल इंक्लूजन, राइट. ठीक है, नाउ लिबरल पर्सपेक्टिव क्या कहता है, राइट. सी, यू डोंट हैव टू राइट दिस इज लिबरल पर्सपेक्टिव और दिस इज डोर्काइमियन पर्सपेक्टिव, राइट. आपको बस कंसेप्ट पता होने चाहिए, ठीक है, राइट. सोशली एक्सक्लूडेड आर द वंस हु आर लिविंग ऑन द साइड लाइन्स, राइट. दीज पीपल आर मार्जिनलाइज, दे आर लिविंग ऑन द मार्जिन्स, राइट. दीज आर मार्जिनलाइज्ड पीपल, दे आर लिविंग ऑन द साइड लाइन्स, राइट. दे आर एक्सक्लूडेड, दे आर नॉट फुली पार्टिसिपेटिंग इन सोसाइटी, राइट. तो वो क्या है, सोसाइटी की मार्जिन्स पे रहते हैं, सोसाइटी की पेरिफेरी पे रहते हैं, राइट. इसी से वर्ड आया मार्जिनलाइजेशन. सिंस दे आर लिविंग ऑन द पेरिफेरी और मार्जिन्स ऑफ द सोसाइटी, इट मीन्स दे आर नॉट टोटली इंटीग्रेटेड इन टू द सोसाइटी, इट मीन्स दे आर सफरिंग फ्रॉम सोशल एक्सक्लूजन, राइट. सो लिबरल थियरिस्ट दे लुक इन टू द इम्पैक्ट ऑफ सोशल एक्सक्लूजन, राइट, दैट इज लीडिंग टू डिस्क्रिमिनेशन, मार्जिनलाइजेशन एंड वेरियस सॉर्ट ऑफ डिसएडवांटेजेस टू दिस पीपल, राइट. सी, वेबेरियन और मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव, राइट. वेबेरियन पर्सपेक्टिव किसके बारे में बात करेगा, वेबेरियन पर्सपेक्टिव बात करेगा पावर और डोमिनेशन के बारे में और अथॉरिटी के बारे में, राइट. सो दे से एक्सक्लूजन अराइजेस फ्रॉम इंटरप्ले ऑफ क्लास स्टेटस एंड पॉलिटिकल पावर. हमने पढ़ा था वेबर में क्लास स्टेटस एंड पार्टी. सो दे से एक्सक्लूजन इट सर्व्स द इंटरेस्ट ऑफ द इंक्लूडेड, राइट. सो एक्सक्लूजन इज अ डेलिबरेट फिनोमिना, इट इज अ डेलिबरेट फिनोमिना बिकॉज इट सर्व्स द इंटरेस्ट ऑफ द पीपल हु आर इंक्लूडेड, राइट, एट द कॉस्ट ऑफ द पीपल हु आर एक्सक्लूडेड, एंड दिस इंटरेस्ट एंड दिस इंक्लूडेड पीपल आर डोमिनेटिंग ओवर द एक्सक्लूडेड वंस, राइट. देर इज अ सोर्स ऑफ डोमिनेशन ऑफ द इंक्लूडेड पीपल ओवर द एक्सक्लूडेड पीपल, राइट, राइट. सर्व्स द इंटरेस्ट ऑफ द इंक्लूडेड एंड एक्सक्लूडेड आर द आउटसाइडर्स, राइट, हु आर डोमिनेटेड. Let me give you an example of how this power and authority structures are working
when we are talking about social exclusion, right? For example, lack of citizenship. If an individual is denied the citizenship, the formal citizenship of the country, it means he will become stateless. He will enjoy no rights whatsoever, right? For example, the conditions of Rohingyas in Myanmar. If you lose that citizenship identity, right, it means you will have no rights in that particular country or fewer rights. ठीक है, जैसे इंडिया में अगर मैं बात करूं, लेट्स से दिस बिल ऑफ सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, राइट, दिस स्टार्ट गेटिंग इम्प्लीमेंटेड, राइट, इट हैज नॉट बीन इम्प्लीमेंटेड टिल नाउ, राइट, लेट अस अज्यूम कि इट स्टार्ट्स गेटिंग इम्प्लीमेंटेड, राइट, सो दोज पीपल वर एक्चुअली एंजॉइंग द राइट द सिटीजनशिप राइट्स नाउ, राइट, they will be turned into foreigners, right, in the lands in which they are living, right. Some Muslims who won't be able to prove their citizenships, right, so they will be turned into foreigners in their own land, right. So they will not be enjoying all kind of rights, right. For example, they will be stripped from their rights to political participation by voting in election. They will be stripped of their rights of certain fundamental rights are not available to people who are not citizens, right? Not available to foreigners, so as to say. For example, the right to freedom of speech, Article 19. Right? So they won't be able to enjoy these rights. ठीक है. So और एक और concept आता है second class citizens का, right? जिनके equal rights नहीं होते हैं. That there is some sort of discrimination. Even though formal equality है, it is law में लिखा गया कि these people are considered as equal. But क्या है? Through society क्या है? Various sorts of discriminations are done. Disadvantages are extended to these people, right? So they are not treated equally with other people, the included ones, right? तो ये बोलते हैं कि through this interplay of class, status and party, the included ones are dominating over the excluded ones, right? ठीक है. नाउ द क्वेश्चन इज सोशल एक्सक्लूजन हम क्यों पढ़ रहे हैं, वाई? सी, बिकॉज इट इज अ मल्टी डायमेंशनल कंसेप्ट, राइट, एंड इट इज अ मच ब्रॉडर कंसेप्ट देन पॉवर्टी, राइट. सी, पॉवर्टी जब हम डील कर रहे थे, इट वॉज बेसिकली लुकिंग इन टू इकोनॉमिक एक्सक्लूजन, राइट, इकोनॉमिक एक्सक्लूजन और मटीरियल डेप्रिवेशन, ठीक है. Plus, there is a lack of consensus on the part of various economists and on the part of sociologists and various scholars who study poverty, right, on the common definition and its measurement, right. Some are absolute theorists and some are relative theorists of relative poverty, right? So there is a lack of consensus. So social exclusion is a more broader phenomena, right? It is a more broader concept. It is a more multi-dimensional concept. It is not only talking about economic exclusion. It is also talking about social, cultural, and political exclusion, right? Social exclusion, जैसे exclusion from social arenas or social spaces. जैसे हम पढ़ेंगे अभी कैसे कैसे होता है. For example, caste, untouchability. The untouchables, right? In the caste Hindu society. They were not allowed to fetch water from the common well, right? Because there is some sort of distance or separation should be there. Otherwise, they will be polluting the higher caste. ठीक है. तो जो public spaces थे, they were not allowed to, for example, this entry into temples, fetching water from wells. ठीक है. सी, सोशल कल्चरल एक्सक्लूजन ऑलमोस्ट इसको आप हाइफन कर दो. सोशो, इट इज मोर ऑफ ए सोशो कल्चरल एक्सक्लूजन, राइट. एक्सक्लूजन फ्रॉम फुल पार्टिसिपेशन इन सोशल एरेनाज, एक्सक्लूजन फ्रॉम फुल पार्टिसिपेशन इन सिविक सोसाइटी, राइट. फॉर एग्जाम्पल, वुमेन आर नॉट अलाउड टू पार्टिसिपेट इन सोसाइटी, राइट. सिविक सोसाइटी मतलब सिविक स्पेसिस के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है. हम इसको पॉलिटिकली नहीं, हम इसको सोशली देख रहे हैं सिविक सोसाइटी को, राइट. फॉर एग्जाम्पल, there was a Sabarimala case in which women were not allowed to enter the temple, right, and wahan pe ek right to equality ki behas chadi thi, right. Even apart from that, if you see,
वुमेन आर नॉट अलाउड राइट टू पार्टिसिपेट इन वेरियस यू कुड से सोशल इवेंट्स और वेर इन यू सर्टेन पीपल आर मेकिंग डिसीजंस फॉर एग्जाम्पल खाप पंचायत विच आर रिलेटेड टू डायरेक्टिंग द अफेयर्स ऑफ द विलेज राइट विच इज अ काइंड ऑफ अ सिविक कम्युनिटी विच आर डायरेक्टिंग द अफेयर्स ऑफ द विलेज वुमेन आर नॉट अलाउड अ पार्टिसिपेशन इन दिस सिविक कम्युनिटी राइट ठीक है ऐसी रेस एक्सक्लूजन फ्रॉम सोशल एंड सोशल रेस सेग्रीगेशन ऑफ पीपल गेटोइजेशन ठीक है पॉलिटिकल एक्सक्लूजन एक्सक्लूजन फ्रॉम पावर स्ट्रक्चर्स दैट इज नो फॉर्मल सिटीजनशिप राइट यू वॉन्ट बी एक्सटेंडेड राइट टू कंटेस्ट और राइट टू वोट यार वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट दिस फंडामेंटल राइट्स एंड आर्टिकल 19 राइट ठीक है ऐसी सोशल एक्सक्लूजन का एक डायमेंशन है इकोनॉमिक एक्सक्लूजन राइट विच इज बेसिकली एक्सक्लूजन फ्रॉम लेबर मार्केट या एक्सक्लूजन फ्रॉम क्रेडिट मार्केट हमने देखा था हाउ पुअर पीपल दे आर सफरिंग फ्रॉम लैक ऑफ फाइनेंशियल एक्सक्लूजन इट इज नॉट ईजी फॉर दैम टू गेट लोन्स फ्रॉम अ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन फ्रॉम अ बैंक दैट इज वाई दे टर्न टू दिस एक्सप्लॉयटेटिव मनी लैंडर्स और साहूकार्स विच आर चार्जिंग हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट सिमिलरली हाउ मेनी इंश्योरेंस एजेंसी डू यू थिंक विल बी एक्सटेंडिंग वेरियस इंश्योरेंस स्कीम्स टू द पुअर राइट सो दैट इज इकोनॉमिक एक्सक्लूजन राइट तो सी एक्सक्लूजन की वेरियस डायमेंशन है हम एक्सक्लूजन को कास्ट परस्पेक्टिव पॉवर्टी और पुअर जेंडर रिलीजन डिसेबिलिटी डिजीज राइट डिजीज परस्पेक्टिव डिसेबिलिटी परस्पेक्टिव सेक्सुअलिटी परस्पेक्टिव एथनिसिटी परस्पेक्टिव इन सबसे पढ़ सकते हैं ठीक है जैसे डिजीज इफ समवन इज सफरिंग फ्रॉम एचआईवी पॉजिटिव इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर देम टू फुल्ली पार्टिसिपेट इन सोसाइटी एंड इट्स इंस्टीट्यूशंस अगर आपको वो एक एड याद हो राइट काफी टाइम पहले आया था राइट आई थिंक मे बी 5 to 6 years बैक इन विच अ पर्सन और एम्प्लॉय वॉज एच आई वी पॉजिटिव वॉज फायर्ड बाई हिज बॉस राइट एंड देयर आफ्टर हिज पीयर्स रिवॉल्टेड अगेंस्ट द बॉस एंड देयर आफ्टर द बॉस कॉल्ड हिम बैक राइट सो इट इज अ काइंड ऑफ अ सोशल एक्सक्लूजन ऑन द बेसिस ऑफ डिजीज यू आर सोशली एक्सक्लूडेड फ्रॉम सोसाइटी कोविड में आपको देखने को मिला था कि सर्टन पीपल हु वर एक्चुअली व्हेन द दिस फर्स्ट वेव ऑफ कोविड और सेकेंड वेव ऑफ कोविड बिगेन राइट द पीपल हु वर सफरिंग फॉर कोविड वर एक्चुअली अनटचेबल्स दे वर क्वारंटीन राइट इवन अमंग्स द कम्युनिटी पीपल वर नॉट इंटरेक्टिंग विद दैम राइट सो दैट इज अ डिसीज काइंड ऑफ लीड्स टू लैक ऑफ फुल पार्टिसिपेशन इन सोसाइटी ठीक है डिसेबिलिटी हम सारे ये डायमेंशन देखेंगे इसको मैं तीन तीन चार चार पॉइंट्स आपको दूंगा राइट विच माइट बी रेलिवेंट फ्रॉम द एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू राइट सो दिस इज सोशल एक्सक्लूजन राइट सी यहाँ पे एक मेजर क्राइटेरिया है द क्राइटेरिया ऑफ नो चॉइस राइट द पीपल आर हु आर सोशली एक्सक्लूडेड दे आर मार्जिनलाइज दे आर वॉइसलेस दे आर पावरलेस राइट इट इज नॉट देयर चॉइस right it is not their own through their own willingness or through their own choice that they were being excluded right it is the society which is excluding them right to upsc mein ye question pucha tha differentiate between people who suffer from social exclusion and people who socially exclude themselves right certain people who are there who socially exclude themselves right jaise humne baat ki thi when I was talking about status the elites they are living in their own gated communities right how elites constitute a closed group right uski membership is closed to the outsiders right so they are excluding themselves right but they are powerful so it is their choice so that is not a case of social exclusion right that is not social exclusion implies certain discrimination marginalization and disadvantages right that is not social exclusion सो दोज पीपल आर सोशली एक्सक्लूडिंग दैम सर उसको भी हम थोड़ा सा देखेंगे राइट ऐसी साधुज जी एस घोरे लिखते हैं साधुज के बारे में राइट दीज पीपल आर नॉट सोशली एक्सक्लूडेड देर नॉट सफरिंग फ्रॉम राइट सोशल एक्सक्लूजन इज अ काइंड ऑफ अ यू कुड से अ नेगेटिव कॉनोटेशन राइट वेर इन यू आर अनविलिंगली एक्सक्लूडेड फ्रॉम सोसाइटी सो इट इज नॉट योर चॉइस राइट सो जी एस घोरे टॉक्स अबाउट साधुज राइट हु एक्सक्लूड दैमसेल्व फ्रॉम
पार्टिसिपेशन इन सोसाइटी, राइट, रिनंसिएशन आपने सुना हो, ऑस्टेरिटी अगर आपने सुना हो, गोइंग टू फॉरेस्ट अगर आपने सुना हो, दे आर नॉट फुली पार्टिसिपेटिंग इन सोसाइटी, बट दे आर नॉट सोशली एक्सक्लूडेड, दे आर वेल रिस्पेक्टेड इन सोसाइटी, राइट. इट इज द साधुज, दे आर सोशली एक्सक्लूडेड इन दमसेल्व्स, इट इज देयर चॉइस, राइट. सो माइंड दिस कंसेप्ट, राइट. देर इज अ कंसेप्चुअल डिफरेंस बिटवीन दिस टू टर्म्स, राइट. सोशल एक्सक्लूजन बेसिकली इंप्लाइज मार्जिनलाइजेशन, डिस्क्रिमिनेशन एंड एक्सटेंशन ऑफ वेरियस सॉर्ट्स ऑफ डिसएडवांटेजेस, राइट. इट इंप्लाइज वॉइसलेसनेस, पावरलेसनेस, ठीक है. अब हम इन बेसिकली इन सारे डायमेंशन को देखते हैं, फिर आई विल बी टॉकिंग अबाउट द पीपल आर सोशली एक्सक्लूडिंग देमसेल्व्स, राइट. सो नाउ लेट अस ट्राई टू स्टडी द वेरियस डायमेंशन ऑफ सोशल एक्सक्लूजन. सबसे पहले हम देखेंगे द डायमेंशन ऑफ being a poor, how does it lead to social exclusion, right? तो हम link करने की कोशिश करते हैं poverty और social exclusion को, right? As we know कि poor suffer from marginalization and exclusion, right? Various types of exclusion वो suffer करते हैं, economic, social and political exclusion वो हम देखेंगे. See, now this economic exclusion में first of all they are denied equality of opportunity and they suffer from lack of chances, lack of life chances, right? Ability to survive, grow and flourish in society, lack of life chances, right? They suffer from lack of equality of opportunity, right? They do not go to good schools, right? They lack in nutrition, which leads to their inhibition of cognitive development, especially during the stage of infancy, right? Ye sab arguments hum already dekh chuke hain, theek hai. A poor infant has a less chance to survive. Plus, due to lack of nutrition, उनका cognitive development भी proper नहीं होता है, right? और उसकी वजह से they suffer from lack of energy, हमने पढ़ा था, the vicious cycle of poverty. They suffer from lack of energy and lack of motivation, right? So their lack chances suffer. So they are not having equality of opportunity. See, equality of opportunity आप क्या है, हर एक dimension में use कर सकते हो. There is no equality of opportunity for lower caste. There is no equality of opportunity for gender. There is no equality of opportunity for people having different sexual orientation like LGBT community. There is no equality of opportunity of people who are ethnic minorities, right? So this you could use everywhere, right? Plus हम देखेंगे economic exclusion में देश उनको क्या jobs extend की जाती है, dead end. Menial, unskilled, dirty jobs, right? So they are lying at the bottom of stratification system. So they are excluded from good jobs, right? They are excluded from higher paying jobs, right? It is their circumstances which are constraining them. They don't have possess any skills because they lacked equality of opportunity and life chances. They were not able to get good education, right? So they are trapped in poverty. Once they are trapped in poverty, they are excluded from higher paying jobs, having better perks, privileges and good salaries, which are having greater marketability, right? Good demand in the market. Plus, you could see there is higher unemployment rates amongst the poor, right? So they are excluded from labor market. See, yahan pe excluded mein there is a degree of exclusion, right? Right? Either they are unemployed or they are underemployed. When they are underemployed, they are not getting the requisite salary or requisite wages, which is commensurate to the labor they are putting in. Or they are partially employed, right? They are underemployed, right? For example, jinko khali seasonal work hi milta hai. So therein they are excluded from the labor markets, right? Now this could be partial and total exclusion, depends. There is lack of financial inclusion. हमने देखा था कि वो bank not extend loan or credit to the poor, right? Due to risk of default, or if they are extending, it is on higher rates of interest, right? Which makes the very purpose of loan undo their main purpose, right? The purpose they are seeking loan for, right? There is no financial viability to the things they want to do, right? Due to this higher rates of interest, right? I see how many insurance agency extend this various kind of insurance benefits to the poor, right? I see social exclusion. The destitutes, the beggars, the homeless,
वी कैन से दे आर द न्यू अनटचेबल्स राइट बिकॉज दे आर डिनाइड एंट्री इन टू पब्लिक प्लेसेज सोशल स्पेसिस लाइक मॉल्स एंड रेस्टोरेंट्स राइट दीज आर बिकम द फॉरबिडन प्लेसेज और हमने देखा कि हाउ अर्बन पुअर दे आर रिजाइडिंग इन आउटस्कर्ट्स ऑफ द सिटी दे आर रिजाइडिंग इन पेरिफेरी ऑफ द सिटी राइट सो देर इन दे आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम पार्टिसिपेशन इन द सिविक स्पेसिस और अर्बन स्पेसिस बिकॉज दे आर लाइंग ऑन द पैरेफरी ऑफ द सिटी अगर गुड ट्रांसपोर्टेशन नहीं फैसिलिटीज नहीं है तो वो उनका इम्पैक्ट करेगा राइट इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन को भी इम्पैक्ट करेगा गोइंग टू वर्क राइट सो दिस रेजिडेंशियल सेग्रीगेशन दिस इमरजेंस ऑफ गेटोइजेशन फॉर एग्जाम्पल गेटोइजेशन एंड ब्लैक नेबरहुड्स इन केस ऑफ अमेरिका राइट सो द अर्बन पुअर हु आर रिजाइडिंग इन द मार्जिन्स ऑफ द सिटी द पैरेफरी ऑफ द सिटी और द आउटस्कर्ट ऑफ द सिटी राइट दिस इज अ काइंड ऑफ सोशल एक्सक्लूजन प्लस सोशल एक्सक्लूजन इन द सेंस दैट दे आर नॉट एबल टू गेट गुड एजुकेशन दे आर नॉट एबल टू गेट टू गो टू देर चिल्ड्रन आर नॉट एबल टू गो टू गुड स्कूल्स गेट गुड क्वालिटी एजुकेशन देयर बाय दे आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम द सोशल इंस्टीट्यूशन ऑफ एजुकेशन सिमिलरली हेल्थ मैनी पीपल डाई फॉर द सिंपल रीजन दैट दे आर नॉट एबल टू प्रोक्योर मेडिसिन दे आर नॉट एबल टू प्रोक्योर दीज लाइफ सेविंग मेडिसिन और इंजेक्शन राइट एंड health is also one of the reason why people are pushed into poverty as well due to higher out of pocket expenditure right as a political exclusion we know that poor are powerless and voiceless right they are unorganized how many poor people have you seen forming pressure groups right engaging in mobilization to seek demands right it is only when the higher class mobilize them give them an identity only then poor people get the confident get the voice to started projecting their voice you need a person like Medha Patkar to mobilize the tribals right you need these human rights NGOs to mobilize the tribals they are not going to do it on their own right they are voiceless and powerless theek hai powerless and voiceless unorganized pressure groups how many poor people are engaged in informal sector casual labor they are able to forge these trade unions they are denied actually the formation of trade unions according to the certain legal criteria I think an organization which has more than 10 individuals they would be able to form trade unions right you should be looking into that criteria right? try to guess whether the number I'm saying is correct or not but there is a certain minimum threshold now the people are engaged in informal sector casual labor right they are not able to form trade unions and thereby they have lower bargaining power right they are actually facing marginalization and not going for mobilization they are more of as second class citizens not equal citizens right see isme main aapko ek concept batana chahunga amartya sen ka concept right the capability approach see isko aap include kar sakte ho poverty mein bhi aur exclusion mein bhi right because amartya sen bolte hain wo apni capability approach dete hain see amartya sen bolte hain ki poverty implies the lack of basic capabilities when a person lacks the basic capability even to procure food even to procure clothes from the market even to construct your own house so these are the basic capabilities they lack right so poverty is the lack of basic capabilities right to procure food clothes build a shelter right now this lack of capability is implies lack of freedom right see once you don't have the capability you won't be free right you will be lacking freedom for instance you want to you are a travel buff right you want to travel the world but you don't have the capability for ट्रैवलिंग राइट बिकॉज यू लैक द रिसोर्सिस टू ट्रैवल राइट तो कैपेबिलिटी मीन्स आपके पास वेदर यू आर एबल टू प्रोक्योर दिस रिसोर्स इन ऑर्डर टू फुलफिल योर ड्रीम्स राइट सो कैपेबिलिटी इज लिंक्ड टू फ्रीडम सो द मोर कैपेबल यू आर राइट इट इज नॉट एज इफ द पर्सन इज इंट्रिंसिकली इनकैपेबल राइट इट इज द ड्यूटी ऑफ द स्टेट टू एक्सपेंड द फ्रीडम ऑफ द इंडिविजुअल राइट वो ये बोलना चाहते हैं इट इज द ड्यूटी ऑफ द स्टेट टू एक्सपेंड द फ्रीडम ऑफ द इंडिविजुअल राइट बाय बिल्डिंग हिज कैपेबिलिटीज थ्रू द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट राइट सो डेवलपमेंट बाय द स्टेट विल लीड टू मोर फ्रीडम्स विच विल लीड टू डेवलपमेंट विच विल लीड टू बिल्डिंग अप ऑफ कैपेबिलिटीज राइट
ठीक है. सो लैक ऑफ कैपेबिलिटी इंप्लाइज लैक ऑफ चॉइस एंड फ्रीडम. यू डोंट हैव कैपेबिलिटी सो यू योर चॉइसिस विल बी लिमिटेड. यू वॉन्ट बी हैविंग फ्रीडम टू परस्यू द थिंग्स दैट यू वॉन्ट टू डू. राइट. और सी एडम स्मिथ का जब हम कंसेप्ट देखा था, एडम स्मिथ का, एडम स्मिथ बोलते हैं पॉवर्टी इज नॉट ओनली अबाउट नेसेसिटी, फुलफिलिंग योर बेसिक मिनिमम नेसेसिटीज, ये हमने देखा था. इट इज ऑल्सो अबाउट योर पार्टिसिपेशन इन द कस्टमरी और कोर एक्टिविटीज ऑफ द सोसाइटी. राइट. इफ यू आर नॉट एबल टू पार्टिसिपेट इन द कोर एक्टिविटीज और कस्टमरी एक्टिविटीज ऑफ द सोसाइटी, राइट, देन इट लीड्स टू शेम एंड गिल्ट और लैक ऑफ पावर. राइट. लैक ऑफ प्राइड, शेम, गिल्ट, हमने देखा था. इफ पर्सन इज नॉट एबल टू बाय द डेनिम क्लॉथ्स और लेदर शूज, राइट, इफ अ वर्कर इज नॉट एबल टू बाय डेनिम क्लॉथ्स और लेबर शूज एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम इन द ब्रिटिश सोसाइटी, राइट, अ ब्लू कॉलर वर्कर, देन ही विल फेसिंग शेम, गिल्ट, लैक ऑफ प्राइड. राइट. ये हमने देखा था. ठीक है. जैसे मैंने आपको बताया कि एक सोसाइटी विच इज स्पोर्ट्स ओरिएंटेड, राइट, सॉकर इज देयर नेशनल गेम, राइट, दे वॉन्ट, they love to watch soccer, they love to play soccer, right? So if in that society you are not able to procure a radio or a TV to catch a game of soccer, right, it means you are not able to participate in the activities of the society which are very customary to it. You lack the resources in able to participate in the customary activities of the society. हमने relative poverty में पढ़ा था, right? So it is a kind of an exclusion. ठीक है. सो दीज थिंग्स यू गुड टेक अ लुक इनटू. सेकंड हम बात करते हैं कास्ट की. राइट. सी हमने देखा था जो कास्ट सिस्टम जो है इट मेक्स दलित्स एंड अनटचेबल्स, राइट, दलित्स एंड अनटचेबल देवर एक्सटेंडेड वेरियस डिसप्रिविलेजेस एंड लाइबिलिटीज. राइट. तो उनका कास्ट सिस्टम कैसे एक्सक्लूजन करता है. राइट. फॉर एग्जाम्पल द अनटचेबल्स दे आर मेड टू लिव ऑन द आउटस्कर्ट्स ऑफ द विलेज. राइट. इट इज अ काइंड ऑफ अ ज्योग्राफिकल एक्सक्लूजन. Right. They are denied entry into temples and other places. Right. So it is exclusion because they are not able to participate in societal activities, its processes and its institutions. Right. They are denied entry into dignified occupations or dignified jobs. Right. For example, if a person is born a Shudra and he wants to study Vedas or to become a priest, right, as per customary rules and traditions, caste rules and tradition, a Shudra who is basically अशुद्र और दलित और अनटचेबल, राइट, और बेसिकली इंगेज इन पॉलिटिकल ऑक्यूपेशंस, दे वॉन्ट बी एबल टू बिकम अ प्रीस्ट, राइट, बिकॉज टेम्पल इज अ प्लेस ऑफ प्योरिटी, वेयर एज दीज पीपल आर इम्प्योर, दे आर इंगेज इन इम्प्योर ऑक्यूपेशंस. राइट. सो दिस इज बेसिकली अ काइंड ऑफ इकोनॉमिक एक्सक्लूजन. ठीक है. देन these people are restricted access to common property resources, right, for example they are not allowed to fetch water from common well of the village, right, ye hum sab sari cheeze paper 2 mein padhenge. They are denied reading of veda, right, jo dalits hai aur shudra hai, right, wo kya hai, jaise jo upar ki teen varna brahmin kshatriya, right, aur vaishya, these are dvij matlab they are twice born, उनका दो बार जन्म हुआ है, एक बार तो एट द टाइम ऑफ बर्थ प्लस एट द सेकंड एट द टाइम ऑफ उपनयन सेरेमनी, वेर इन दे विल टाई कैन देर कैन टाई दिस सेक्रेड थ्रेड अराउंड देयर वेस्ट. इट मीन्स दे वुड बी एबल टू रिसाइट एंड लर्न वेदास टू एक्वायर नॉलेज, राइट, टू परस्यू एजुकेशन. दैट इज वाई दे आर ट्वाइस बॉर्न, बिकॉज वेन यू गेट नॉलेज इट इज योर सेकेंड बर्थ. राइट. द्विज, so they are denied reading of the Vedas, right, it means exclusion from education, right. Now we will look try to take a look into the another dimension, right, disease, right. See, people who are suffering from certain communicable diseases like HIV positive, see HIV positive is not communicable disease, but there is some certain sort of stigma that is attached, right. You could write it like down this ki there is certain sort of stigma is attached, right, it is called as stigmatization, right, stigma is attached to certain diseases, right, like HIV positive, right, stigma word use karna, it is a very good word, it is attached to certain diseases like HIV positive, so it leads to the people, right, their exclusion, right, exclusion of victims from the families, right,
स्कूल्स, वर्क प्लेसेज एंड सोसाइटी एट लार्ज। ठीक है, और हमने देखा था कि हाउ अ टीवी एडवर्टाइजमेंट इन विच एन एम्प्लॉयर ही फायर्स अ वर्कर ड्यू टू हिज स्टेटस बीइंग एचआईवी पॉजिटिव, राइट? सो दैट इज लीडिंग टू एक्सक्लूजन। हमने देखा था हाउ इन कोविड पीपल वर कन्वर्टेड इन टू अनटचेबल्स, राइट? दे वर एक्सक्लूडेड। ठीक है, डिसएबिलिटी की, नाउ दिस इज अनदर डायमेंशन, डिसएबिलिटी। सी द पीपल हु सफर फ्रॉम डिसएबिलिटी, दे आर कंसिडर्ड एज वीक, राइट? डिसएबल, राइट, मतलब लैक ऑफ एबिलिटी, राइट? सो दे आर कंसिडर्ड एज वीक, विच इंप्लाइज लैक ऑफ एबिलिटी, राइट? सो दे आर कंसिडर्ड एज डिसएबल्ड रादर देन स्पेशली एबल्ड, राइट? विकलांग और दिव्यांग की, अभी पहले विकलांग बोलते थे, अब दिव्यांग बोलते हैं, राइट? वाई इज दिस सो? टू चेंज दिस टर्मिनोलॉजी, राइट? टू चेंज अवर पर्सपेक्टिव रिलेटेड टू द पीपल हु आर दिव्यांग और हु आर स्पेशली एबल्ड, राइट? ठीक है, सो इसमें कैसे एक्सक्लूजन होता है? फॉर एग्जाम्पल, दे आर डिनाइड एक्सेस टू वर्क प्लेसेज, राइट? दे आर कंसिडर्ड मोर ऑफ एज अ लाइबिलिटी रादर देन एन एसेट, राइट? लैक एबिलिटी, स्पेशली हाउ दे आर नॉट एबल टू फुली पार्टिसिपेट इन सोसाइटीज, इट इज ड्यू टू लैक ऑफ डिसेबल्ड फ्रेंडली इंफ्रास्ट्रक्चर, राइट? फॉर एग्जाम्पल, रैम्प्स और इंक्लाइंस नहीं होते, कितने वर्क प्लेसेस पे और कितने पब्लिक प्लेसेस पे आपको रैम्प्स और इंक्लाइंस देखने को मिलेंगे, राइट? नाउ इफ अ डिसेबल्ड पर्सन ही वॉन्ट्स टू ट्रेवल, राइट, फ्रॉम हिज होम टू अ वर्क प्लेस, then he needs a disabled friendly infrastructure, right? Otherwise he will be excluded from full participation in society. For example, buses mein kya hai, ramps hone chahiye, right? Ramps ki wo honi chahiye facility, so that these disabled people, they could travel using a public transport, right? Using a bus, theek hai? सो रैम्प्स और इंक्लाइंस, और कहाँ, कितने वर्क प्लेसेज और पब्लिक स्पेसिस पर आपको व्हील चेयर्स की अवेलेबिलिटी देखने को मिलेगी, राइट? लैक ऑफ प्रॉपर टॉयलेट्स और एक्सेसिबल टॉयलेट्स, बिकॉज दीज पीपल हैव स्पेशल नीड्स, राइट? सो दीज लैक ऑफ डिसेबल्ड फ्रेंडली इंफ्रास्ट्रक्चर, इट्स सीवियरली लिमिट्स और रिस्ट्रिक्ट्स देयर मूवमेंट। सिंस इट रिस्ट्रिक्ट्स देयर मूवमेंट, इट लीड्स टू लैक ऑफ फुल पार्टिसिपेशन इन सोसाइटी, इट्स इंस्टीट्यूशन एंड प्रोसेसेस, राइट? Now let us try to study other dimensions of exclusion, right? सबसे पहले हम बात करेंगे gender की। See, gender की जब हम बात करते हैं, we know the most of the societies that exist in the current times, as well as most of the societies that existed across history, they are patriarchal in nature, right? Patriarchal in nature मतलब कि जहाँ पे क्या है, इट इज़ द मैन हु डोमिनेट, राइट? जो पावर स्ट्रक्चर्स हैं, दे आर इन द कंट्रोल ऑफ मैन, राइट? तो इट इज़ द मैन हु विल गाइड एंड शेप द सोसाइटी, ठीक है? सो मैन आर गोइंग टू डोमिनेट इन टू इन ऑल द एस्पेक्ट्स ऑफ द सोसाइटी, राइट? चाहे वो सोशल हो, चाहे इकोनॉमिक हो, चाहे पॉलिटिकल हो, राइट? सिंस जो मैन है, उनका ओवरवेलमिंग डोमिनेंस होगा सोशल, पॉलिटिकल, कल्चरल और इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस ऑफ द सोसाइटी में, राइट? दे विल बी गोइंग टू एक्सक्लूड वुमेन फ्रॉम फुल और पार्शियल पार्टिसिपेशन इन दीज इंस्टीट्यूशंस ऑफ द सोसाइटी, राइट? क्योंकि मोनोपोली और डोमिनेंस मैन का है, ठीक है? तो हमें पता है कि इन अ पैट्रियार्कल सोसाइटी, वुमेन आर एक्सटेंडेड एंड इन्फीरियर एंड सबऑर्डिनेट स्टेटस टू मैन, राइट? वुमेन आर सबऑर्डिनेटेड to men in patriarchal societies, right? Unko inferior samjha jata hai as compared to men, right? And how these patriarchal societies will lead to their social, economic and political exclusion. Now let us try to understand these perspectives. Sabse pehle hum baat karein, jab hum social exclusion ki baat karte hain, to hume ye pata hona chahiye ki isi patriarchal society mein jo division of labor hota hai, it is on sexual basis, right? It is women who will be tied to homes, right? It is the women who will be domesticated, right?
वेयर एज मैन विल गो आउट फॉर वर्क, राइट, मैन विल पार्टिसिपेट इन इकोनॉमिक्स, मैन विल पार्टिसिपेट इन सोसाइटल इंस्टीट्यूशंस, राइट, मैन इज गोइंग टू पार्टिसिपेट इन एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस, राइट. तो वुमेन है, दे आर टाइड टू देयर होम्स, दे आर डोमेस्टिकेटेड. इट इज मेल जो होगा उसकी प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी टू गो आउट, राइट, एंड टू बी अ ब्रेड विनर फॉर द फैमिली. वेर एज वुमेन्स प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इज टू डू दिस डोमेस्टिक चोर्स, हाउस होल्ड चोर्स, राइट, इसके साथ साथ टू प्रोवाइड केयर, नर्चर एंड अफेक्शन टू द यंग वंस, राइट. सो दिस इज द प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ वुमेन, राइट. तो हम देखेंगे कि सोशल एक्सक्लूजन कैसे होता है, राइट. इसी देखिए, सेक्शुअल डिविजन ऑफ लेबर होगा, देन वुमेन आर टाइड टू देयर होम्स एंड दे आर डोमेस्टिकेटेड, राइट. तो देर आर वेरियस रिस्ट्रिक्शंस दैट आर इम्पोज ऑन देयर मोबिलिटी एंड सोशल इंटरेक्शन, राइट. देर आर वेरियस रिस्ट्रिक्शंस दैट आर इम्पोज ऑन द मोबिलिटी ऑफ वुमेन एंड देयर सोशल इंटरेक्शन, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, वुमेन आर नॉट अलाउड टू वेंचर आउटसाइड होम, राइट, ऑन देयर ओन. मोस्ट ऑफ द टाइम्स यू विल सी इट इज द मेल मेंबर्स हु आर गोइंग टू अकंपनी देम, राइट, दे आर अकंपनीड बाई मेल मेंबर्स. सो समहाउ देयर मोबिलिटी इज रिस्ट्रिक्टेड, ठीक है. तो इसीलिए सिंस देयर मोबिलिटी इज रिस्ट्रिक्टेड, राइट, तो दे विल नॉट बी एबल टू फुली पार्टिसिपेट इन सोसाइटी एंड इट्स इंस्टीट्यूशंस, राइट. दे विल बी मोस्टली बी टाइड टू होम, राइट. फैमिली में ही उनका पार्टिसिपेशन होगा. इंस्टीट्यूशंस दैट एग्जिस्ट इन द सोसाइटी, राइट, विच आर बियॉन्ड फैमिली, उनमें उसका पार्टिसिपेशन नहीं होगा क्योंकि उनकी मोबिलिटी रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है. तो लेट्स से वुमेन को स्कूलिंग के लिए जाना है, एजुकेशन के लिए जाना है. फर्स्ट ऑफ ऑल, सी, वुमेन वर डिनाइड एजुकेशन एंड आवर फ्रीडम फाइटर्स और सोशल रिफॉर्मर्स हैड टू फाइट फॉर वुमेन्स राइट्स, राइट, टू गेट एक्सेस टू एजुकेशन, टू गेट एक्सेस टू स्कूलिंग. तो वहां पे भी हम देखेंगे कि देर वॉज अ लिमिटेशन ऑन देयर पार्टिसिपेशन इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस. तो एजुकेशन इज बेसिकली अ पार्ट ऑफ दिस सोसाइटल स्ट्रक्चर, राइट. तो सोशल एक्सक्लूजन हो गया उनका. अभी भी आप देखो, लिटरेसी रेट्स अमंगस्ट वुमेन आर कंपैरेटिवली लेसर देन द लिटरेसी रेट्स दैट आर देयर अमंग मैन, ठीक है. लिटरली मोस्ट ऑफ द टाइम्स यू विल सी कि लेस नंबर ऑफ वुमेन दे आर गोइंग टू पार्टिसिपेट, और दे इफ दे आर फॉर्चुनेट दे विल बी एबल टू गो टू स्कूल्स, राइट. इन द मॉडर्न टाइम्स दिस सिचुएशन इज चेंजिंग, राइट, बट आई एम टॉकिंग अबाउट द जनरल ट्रेंड्स. उनका जो एक्सेस होगा हायर एजुकेशन को विल बी डिनाइड, राइट. पहले तो चाइल्ड मैरिज हो जाती थी, ठीक है. अभी भी क्या है, वुमेन आर रिलेटिवली मैरिड ऑफ इन द यंगर फेस ऑफ देयर लाइफ, राइट. मोस्ट ऑफ द टाइम्स व्हेन दे क्रॉस 18, व्हेन दे आर एलिजिबल, व्हेन इट इज लीगल टू मैरी देम, राइट, दे आर मैरिड ऑफ बिकॉज दे आर कंसिडर्ड एज बर्डन on the family, right? They are considered as liabilities because this is the patriarchal structure. ठीक है, education उनकी restricted है. Plus अगर ये देखो, अगर school दूर होगा घर से, तो it is mostly the case that women, the family members won't be allowed, won't allow the woman to go to schools. ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है. तो जब नीतीश लेके आए सबसे पहले, राइट, वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ बाइसाइकिल टू गर्ल्स, व्हाट वाज ही ट्राइंग टू डू, वो उनकी सोशल, उनकी मोबिलिटी इंक्रीज करना चाहते थे, राइट. दैट इज हाउ दे कुड गो टू स्कूल्स, राइट, इवन द स्कूल्स आर सिचुएटेड एट लार्जर डिस्टेंसेज फ्रॉम होम, राइट. अभी भी गवर्नमेंट का प्लानिंग है कि 5 किलोमीटर के अंदर, हर विलेज के 5 किलोमीटर के अंदर स्कूल होना चाहिए, ठीक है. सोशल इंटरेक्शन, उनकी मोबिलिटी, प्लस सिंस देयर मोबिलिटी इज रिस्ट्रिक्टेड, राइट, इट इज डिफिकल्ट फॉर देम टू पार्टिसिपेट इन इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस, राइट, टू गो टू वर्क, ठीक है. प्लस सोशल इंस्ट्रक्शंस भी उनकी लिमिटेड है.
अगर सोशल इंट्रैक्शन लिमिटेड है, सोशल इंटरकोर्स लिमिटेड है, तो इट मीन्स दे विल नॉट बी एबल टू फुली पार्टिसिपेट इन सोसाइटी, बिकॉज सोसाइटी इज नथिंग बट सोशल इंट्रैक्शन, राइट। तो अगर देखो देर आर रिस्ट्रिक्शंस राइट ऑन देर इंटरेक्शन विद स्पेशली द आउटसाइड मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी, राइट। घर से बाहर आप जाओगे, वेन यू वेंचर आउटसाइड होम, राइट, तो वुमेन की जो सोशल इंटरकोर्स है, राइट, देर आर रिस्ट्रिक्शंस ऑन दैट, राइट। एंड कहीं ना कहीं इफ अ वुमेन स्टार्ट्स टॉकिंग टू अ स्ट्रेंजर्स स्पेशली मैन आउटसाइड होम, राइट, तो उनको कहीं ना कहीं उसको मिस इंटरप्रेट किया जाता है और रॉन्गली इंटरप्रेट किया जाता है और उसमें क्या लेबल किया जाता है गर्ल को अकॉर्डिंग टू दिस ट्रेडिशनल नोशंस, राइट। सो देर सोशल इंटरकोर्स इज लिमिटेड, ठीक है, तो कहीं ना कहीं सोशल एक्सक्लूजन हो रहा है। सेकेंड हम देखेंगे इकोनॉमिक एक्सक्लूजन भी। अगर आप देखो वुमेन का प्राइमरी रोल है मदर और वाइफ का, दैट इज टू केयर, टू लव एंड टू नर्चर द ऑफस्प्रिंग्स, राइट। सो दे आर नॉट मोस्टली दे आर नॉट अलाउड टू वर्क, इवन इफ दे आर अलाउड टू वर्क, राइट, इवन इफ दे आर अलाउड टू पार्टिसिपेट इन द इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन ऑफ सोसाइटी, वहां पे हमें देखेगा कि देर इज अ प्रोसेस दैट इज गोइंग ऑन, जिसको हम बोलते हैं फेमिनाइजेशन ऑफ ऑक्यूपेशन, राइट। फेमिनाइजेशन ऑफ ऑक्यूपेशन का मतलब है कि वुमेन आर मोस्टली पार्टिसिपेटिंग इन द जॉब्स विच आर टिपिकली एन एक्सटेंशन ऑफ देयर हाउस होल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, राइट। हमने देखा था कि वुमेन का प्राइमरी रोल इज टू लव, टू केयर, टू नर्चर, राइट। सो वैसा ही क्या है, उनका एक्सटेंशन दिखने को मिल रहा है इन देयर वर्क आउटसाइड होम। अगर आप देखोगे कि द जॉब ऑफ अ टीचर, नर्स, सेक्रेटरी, इट इज बेसिकली एन एक्सटेंशन ऑफ देयर हाउस होल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी टू लुक आफ्टर चिल्ड्रन, राइट, और टू टेक केयर ऑफ पीपल, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिलेगा। सी आप देखिए, प्लस दे डोंट हैव इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क, राइट, इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क इज मिसिंग, प्लस प्रोमोशनल एस्पेक्ट्स आर लिमिटेड, राइट, उनके प्रोमोशनल एस्पेक्ट्स लिमिटेड होते हैं वुमेन के। और हम देख सकते हैं कहीं ना कहीं मार्टन्स कंसेप्ट ऑफ रोल्स चेंज विल बी एक्टिंग हियर, राइट। इट इज डिफिकल्ट फॉर वुमेन टू बैलेंस देयर जॉब विद देयर हाउस होल्ड रिस्पॉन्सिबिलिटीज, राइट। सो देर इज अ रोल स्ट्रेन एंड ड्यू टू चाइल्ड बर्थ एंड रोल स्ट्रेन, राइट, इट इज मोस्टली सीन दैट ऑर्गेनाइजेशन आर नॉट विलिंग टू रिक्रूट वुमेन ऑन अ लार्ज स्केल, राइट, बिकॉज दे नो दैट द प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ वुमेन इज टू टेक केयर ऑफ देयर हाउस होल्ड और डोमेस्टिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज, राइट। तो उसके चक्कर में उनके प्रमोशनल एस्पेक्ट्स भी सफर करते हैं ड्यू टू वेरियस ब्रेक्स दैट आर देयर इन देयर यू कुड से जॉब्स, जैसे मैटर्निटी लीव, दैट इज अ ब्रेक, राइट। अगर रिकरेंट प्रेगनेंसीज होंगी तो बार बार मैटर्निटी लीव्स लेनी पड़ेंगी, प्लस दे विल बी वर्किंग लेसर नंबर ऑफ आवर्स कंपेयर टू मैन हु कैन डू ओवर वर्क, ठीक है। जब हमने देखा फेमिनाइजेशन ऑफ ऑक्यूपेशन, इट इज सीन दैट दे आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम मैस्कुलिन ऑक्यूपेशन, राइट राइट। मोस्टली ये देखा जाता है कि वुमेन आर नॉट अलाउड टू पार्टिसिपेट और नॉट अलाउड टू ज्वाइन आर्म्ड फोर्सेज। दिस वॉज इवन इन द इंडियन आर्म्ड फोर्सेज, राइट। अभी पॉलिसी चेंज हुई है, वेर इन पॉलिसी हैज चेंज टू अलाउ मोर एंड मोर वुमेन, राइट, टू ज्वाइन द आर्म्ड फोर्सेज। और अगर हम देखो इकोनॉमिक एक्सक्लूजन की, तो देखो उनका देर इज देर एक्सेस टू क्रेडिट इज ऑल्सो लिमिटेड, राइट। जो ये क्रेडिट मिलता है कुछ कोलेट्रल के बेसिस पे, और कोलेट्रल क्या होता है, मोस्टली योर होम और प्रॉपर्टी कोलेट्रल होता है, बट प्रॉपर्टी इज इन द नेम ऑफ हस्बैंड, राइट। इसलिए जब ये लैंड पॉलिसी आई, उसमें नई लैंड पॉलिसी आई, तो उसमें गवर्नमेंट ये एम्फोसाइज कर रहा था कि अगर कुछ लैंड राइट्स दिए जाते हैं तो हाउस होल्ड्स को, तो देर शुड बी इन द नेम ऑफ वुमेन, राइट। दिस इज द रीजन बिहाइंड दिस, ठीक है। देन दे आर ऑल्सो पॉलिटिकली एक्सक्लूडेड। सी सिटीजनशिप राइट्स क्या है, विच आर एक्सटेंडेड टू वुमेन, दिस इज अ
रिसेंट फिनोमिना, राइट। 1940s और 50s में स्पेशली आफ्टर वुमेन स्टार्टेड पार्टिसिपेटिंग इन दिस फेमिनिस्ट मूवमेंट्स, राइट, दे स्टार्टेड आस्किंग फॉर इक्वालिटी, उसके बाद उनको सिटीजनशिप राइट्स एक्सटेंड किए गए हैं। द राइट टू कंटेस्ट इलेक्शंस, द राइट टू वोट, राइट, दीज आर वी कैन से रिसेंट डेवलपमेंट्स, हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ। और इवन आप देखो अभी भी दे आर अंडर रिप्रेजेंटेड इन पार्लियामेंट। फॉर एग्जाम्पल देर इज अ स्टेटिस्टिक्स दैट ओनली 11% ऑफ टोटल MPs इन द पार्लियामेंट इन इंडिया आर वुमेन, राइट, सो दे आर अंडर रिप्रेजेंटेड इन पॉलिटिक्स एज वेल। ठीक है, नाउ सेम आप अप्लाई करो रेस और इथनीसिटी पे, सोशल इकोनॉमिक और पोलिटिकल एक्सक्लूजन। नाउ एज वी नो कि रेस लीड्स टू एक्सक्लूजन एंड सेग्रीगेशन। ठीक है, जैसे हमने देखा था ब्लैक्स इन USA, राइट, जब देर वॉज स्लेवरी प्रेवलेंट इन USA, वहाँ पे हमने देखा था जब इंस्टीट्यूशन ऑफ स्लेवरी था तो वुमेन ये ब्लैक्स थे उनको कोई सोशल इकोनॉमिक और पॉलिटिकल राइट्स नहीं थे। हमने देखा अपार्थाइड रेजिम इन साउथ अफ्रीका, द ब्लैक्स हैड लिमिटेड और नो एक्सेस टू सर्टेन प्लेसेस एंड पोजीशंस, राइट। फॉर एग्जांपल उनका रेजिडेंशियल सेग्रीगेशन होता था। ठीक है, हमने देखा कि उनके लिए सेपरेट स्कूल्स थे, राइट, वाइट अलग स्कूल्स में जाते थे, ब्लैक अलग स्कूल्स में जाते थे, प्लस दे हैड नो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन। ठीक है, मोस्ट ऑफ द पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी स्ट्रक्चर्स, राइट, दे वर कंट्रोल्ड बाई वाइट्स इन साउथ अफ्रीका। ठीक है, प्लस ऐसे कुछ रूल्स और रिस्ट्रिक्शंस थे विच रिस्ट्रिक्टेड देयर मोबिलिटी एंड देयर बाय फुल पार्टिसिपेशन सोसाइटी। फॉर एग्जाम्पल दे आर नॉट अलाउड टू वेंचर आउट इन पब्लिक प्लेसेज एट नाइट बिकॉज दे आर मोस्टली सीन एज अ रिस्क, राइट, उनको क्रिमिनल एलिमेंट समझा जाता था, दैट इज वाई दे वर नॉट अलाउड टू वेंचर आउट एट नाइट। एंड अगर देखो इकोनॉमिक एक्सक्लूजन भी था, दे आर नॉट अलाउड फुल पार्टिसिपेशन इन ऑल द ऑक्यूपेशंस ऑफ सोसाइटी, दे आर मोस्टली एक्सटेंडेड द जॉब्स विच आर डर्टी एंड अनस्किल्ड जॉब्स, राइट, डैट एंड मीनियल जॉब्स। तो इकोनॉमिक एक्सक्लूजन भी देखने को मिल रहा है, पॉलिटिकल एक्सक्लूजन भी देखने को मिल रहा है, सोशल एक्सक्लूजन भी देखने को मिल रहा है जब रेजिडेंशियल सेग्रीगेशन होगा, सेपरेट स्कूल्स होगा, दिस इज सोशल एक्सक्लूजन। प्लस अगर आपको पता हो कि देर सेपरेट ट्रेन कंपार्टमेंट्स होते थे वाइट्स और ब्लैक्स के लिए, मैं इसके बारे में पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, राइट। मॉडर्न USA में आप देखो कि गेटोइजेशन हो रहा है, ब्लैक नेबरहुड्स अलग से इमर्ज करके आए, राइट, रेजिडेंशियल सेग्रीगेशन है, एक्सक्लूजन फ्रॉम एजुकेशन, राइट, एज वेल सोशल एक्सक्लूजन। जैसे ब्लैक्स में आप देखोगे दे सफर फ्रॉम हायर स्कूल ड्रॉप आउट रेट्स, राइट, उनका जो पार्टिसिपेशन रेट है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में, कॉलेजेस में जो इनरोलमेंट रेट है वो इट इज कंपैरेटिवली लोअर देन वाइट्स। प्लस आप इकोनॉमी भी देखो तो उनका क्या है, दे आर एक्सटेंडेड बेसिकली, दे आर लाइंग एट द बॉटम ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन सिस्टम, दे आर बेसिकली वर्किंग इन दीज लोअर क्लास जॉब्स और वर्किंग क्लास जॉब्स, राइट, स्पेशली मोस्टली दे आर एक्सटेंडेड दीज डेड एंड मीनियल ऑक्यूपेशन, राइट, हमें बात कर चुके हैं जैनिटर, स्वीपर, क्लीनर, लाइक दिस टाइप ऑफ थिंग्स। प्लस दे हैव डिस्टिंक्ट सब कल्चर। नाउ वंस दे हैव डिस्टिंक्ट सब कल्चर, राइट, विच इज एट वेरियंस और विच इज अ डिफरेंट फ्रॉम द मेन स्ट्रीम सोसाइटी, फ्रॉम द मेन स्ट्रीम कल्चर, राइट, तो वहां से भी दे वॉन्ट बी एबल टू पार्टिसिपेट फुल्ली इन दिस मेन स्ट्रीम सोसाइटी बिकॉज दे आर नॉट प्रॉपरली इंटीग्रेटेड इन टू द सोसाइटी, राइट। तो डोरखाइम का जो कंसेप्ट वो यहाँ लगेगा। सेम गोज फॉर इथनीसिटी एज वेल, राइट। सी अगर आप देखो इथनीसिटी का कि हाउ रोहिंग्यास आर ट्रीटेड इन म्यांमार, राइट, उनका इथनिक क्लिंजिंग किया जा रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, दे हैव बीन अप्रूटेड फ्रॉम देयर होम्स, राइट, उनको स्टेटलेस कर दिया गया है, दे हैव बीन देयर सिटीजनशिप राइट्स हैव बीन स्नैच्ड अवे। सो पॉलिटिकल एक्सक्लूजन, राइट, इकोनॉमिक और सोशल एक्सक्लूजन की तो बात छोड़ दीजिए। स्पेशल अगर आप तमिल्स में देखो, श्रीलंका में सेम सोशल पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक एक्सक्लूजन दे आर फेसिंग। फॉर एग्जाम्पल द 13th अमेंडमेंट प्रोविजन, अभी भी तमिल्स की यही डिमांड है, राइट, दे आर इन माइनॉरिटीज ओवर देयर, उनकी यही डिमांड है दैट 13th अमेंडमेंट एक्ट को इम्प्लीमेंट किया जाए और डिवोल्यूशन ऑफ पावर्स हो, राइट, काउंसिल्स के इलेक्शंस करवाए जाएं, जो प्रोविंशियल काउंसिल्स हैं, राइट, जो जिन प्रोविंसेस में स्पेशली इन द नॉर्थन प्रोविंसेस जहाँ पे वो दे हैव अ सिग्निफिकेंट पॉपुलेशन इन दिस नॉर्थन पोर्शन ऑफ श्रीलंका,
वहां पे इलेक्शंस की करवाए जाए प्रोविंशियल काउंसिल्स के, और फुल फ्लेजेड पावर्स राइट, फुल फ्लेजेड सब्जेक्ट्स उनको क्या है एक्सटेंड किए जाए. फॉर एग्जाम्पल लैंड लॉ एंड ऑर्डर दे आर नॉट एक्सटेंडेड, सो पॉलिटिकल एक्सक्लूजन. ठीक है, ऐसी अहमदियाज देखो आप पाकिस्तान में राइट, दे फॉलो इस्लामिक प्रैक्टिसेस बट देयर रिलीजियस आइडियोलॉजी इज डिफरेंट फ्रॉम द सुन्नी इस्लामिक प्रैक्टिसेस विच आर डोमिनेंट इन पाकिस्तान. सो दे आर एक्सटेंडेड, उनके खिलाफ काफी डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है राइट. सो दीज पीपल जब हमने पढ़ा था इथनिसिटी इट गिव्स एन इंडिविजुअल अ सेंस ऑफ आइडेंटिटी. नाउ इफ दिस आइडेंटिटी इज नॉट एक्सेप्टेड बाय सोसाइटी एंड स्टेट, आइडेंटिटी ऑफ बींग अ रोहिंग्या, आइडेंटिटी ऑफ बींग अ तमिल और आइडेंटिटी ऑफ बींग अ अहमदिया राइट, इफ दिस आइडेंटिटी इज नॉट एक्सेप्टेड बाय सोसाइटी एंड स्टेट इट लीड्स टू एक्सक्लूजन राइट. देर इज अ परसीव्ड सेंस ऑफ निगलेक्ट मार्जिनलाइजेशन एंड डिस्क्रिमिनाइजेशन अमंग दीज सेक्शन ऑफ द सोसाइटी अमंग द इथनिक माइनॉरिटीज राइट. दे आर सेकेंड क्लास सिटीजन्स राइट, दे आर सब सिटीजन्स, दे आर पावरलेस एंड वॉइसलेस बिकॉज दे आर नॉट इक्वली ट्रीटेड. सिटीजनशिप मीन्स राइट, सिटीजनशिप मीन फुल पार्टिसिपेशन इन पॉलिटिकल सोशल एंड इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस ऑफ द कंट्री राइट, बट दे आर एक्सक्लूडेड. दैट इज व्हाई दे आर नोन एज सब सिटीजन्स और सेकेंड क्लास सिटीजन्स. ठीक है, एथनिसिटी. फिर हम बात करते हैं रिलीजन की. रिलीजन की हमने देखा कि अब अगर आप कंटेम्परेरी टाइम्स में देखो कि थ्रेट ऑफ टेररिज्म इज गिविंग राइज टू ग्रोथ ऑफ सस्पिशन एंड डिस्ट्रस्ट टूवर्ड्स मुस्लिम राइट. अगर आप देखो इंक्रीजिंग इस्लामोफोबिया, जेनोफोबिया दैट इज फियर ऑफ फॉरनर्स इन यूरोप, और एंटी इमिग्रेशन सेंटिमेंट्स इन यूरोप राइट, इट इज लीडिंग टू मार्जिनलाइजेशन एंड एक्सक्लूजन ऑफ मुस्लिम्स राइट. तो इट इज लिमिटिंग देयर सोशल इंटरेक्शन राइट. द नेटिव्स नेटिव यूरोपियंस और द वाइट पीपल दे डोंट वॉन्ट टू इंटरेक्ट विद मुस्लिम्स राइट, बिकॉज देर इज अ फियर और एंजाइटी अमंग दिस नेटिव्स राइट ड्यू टू दिस इस्लामोफोबिया और जेनोफोबिया, और दे आर परसीव्ड एज टेररिस्ट राइट. दे आर परसीव्ड एज सिक्योरिटी रिस्क बाय द यू कुड से सिक्योरिटी एजेंसीज. ठीक है, तो सोशल इंटरेक्शन, इसलिए उनका गेटोइजेशन होता है, वो अपना एक अलग से नेबरहुड बना लेते हैं राइट, सो दैट दे कैन लिव अमंग देमसेल्फ, दे हैव अ सेंस ऑफ अफिलिएशन टुवर्ड्स ईच अदर बिकॉज देयर सोशल इंटरेक्शन विद द मेन स्ट्रीम सोसाइटी मेन स्ट्रीम कल्चर इज लिमिटेड राइट. अगर आप देखो सोशल इंटरेक्शन की, मैं इसको एक और एग्जाम्पल देता हूँ, इट इज डिफिकल्ट फॉर मुस्लिम्स टू गेट हाउस ऑन रेंट ड्यू टू दिस सस्पिशन और डिस्ट्रस्ट राइट, और ड्यू टू दिस एटमोस्फेयर ऑफ फियर. ठीक है, सोशल इंटरेक्शन लिमिटेड, सो दे आर नॉट एबल टू पार्टिसिपेट फुली. प्लस अगर आप वर्क भी देखो तो मोस्टली द ऑर्गेनाइजेशंस दे आर मोस्टली और जनरली रिलेक्टेंट टू हायर दिज इमिग्रेंट्स और राइट दिज मुस्लिम इमिग्रेंट्स फॉर वर्क. अगेन सस्पिशन डिस्ट्रस्ट फियर सिक्योरिटी रिस्क ऑल दिस शुड बी टेकन इन टू अकाउंट. ठीक है, प्लस दे आर रिफ्यूजीज सो दे आर नॉट पॉलिटिकली इंटीग्रेटेड इन टू द सोसाइटी, दे आर नॉट एक्सटेंडेड द सिटीजन स्टेटस एज सच. ठीक है, ऐसी आप देखो रिलीजियस माइनॉरिटीज जो हैं हिंदू सिख्स इन पाकिस्तान और बांग्लादेश राइट, दे आर ऑल्सो सफरिंग फ्रॉम सोशल पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक एक्सक्लूजन राइट. वहां पे केस अलग है, वहां पे केस इज रिवर्स. वहां पे क्या है, इस्लामिक थियोलॉजी का केस है राइट. वहां पे स्टेट इज गाइडेड बाय इस्लाम. ठीक है, थियोक्रेटिक स्टेट है वेर इन द पीपल हु आर प्रैक्टिसिंग द डिफरेंट रिलीजन नॉट द ऑफिशियल रिलीजन ऑफ द स्टेट दैट इज द रिलीजियस माइनॉरिटीज दे आर नॉट ट्रीटेड एट पार विद राइट. अनलाइक इन इंडिया वेर माइनॉरिटीज आर एक्सटेंडेड स्पेशल स्टेटस स्पेशल राइट्स, दिस इज नॉट डन इन दिस कंट्रीज राइट. तो वहां पे दिस रिलीजियस माइनॉरिटीज आर फेसिंग वेरियस काइंड ऑफ एट्रोसिटीज डिस्क्रिमिनेशंस मार्जिनलाइजेशन डिफरेंट काइंड ऑफ डिसएडवांटेजेस आर एक्सटेंडेड टू देम राइट. अगेन सोशल पॉलिटिकल और इकोनॉमिक एक्सक्लूजन होगा. ठीक है, नाउ बिफोर प्रोसीडिंग फॉरवर्ड आई वॉन्ट टू डिस्कस वन मोर डायमेंशन राइट, ट्रांसजेंडर्स और एलजीबीटी कम्युनिटी. ठीक है, उनका सोशल एक्सक्लूजन तो आपको देखने को मिलता है राइट. दे आर इज डिसओन्ड एट द टाइम ऑफ बर्थ बाय देयर ओन पेरेंट्स बाय देयर ओन फैमिलीज. ठीक है, उनका सोशल इंटरेक्शन भी लिमिटेड है टू द आउटसाइड वर्ल्ड. दे आर लिविंग
इन देयर ओन गेटेड कम्युनिटीज राइट वेयर इन दीज मार्जिनलाइज्ड पीपल दे आर हेल्पिंग ईच अदर आउट. They are limited from places of educational institutions. They are restricted from full participation in educational institutions. How many of transgenders have you seen studying with you? Right. मतलब मेरा तो कोई experience रहा नहीं in school or even during even college also. So they are excluded from these social institutions like education. They are not given jobs, right? They're excluded from workplaces as well. ठीक है. और कहीं ना कहीं इसी अभी तो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ गया है, चेंज हो गया, लेकिन उससे पहले क्या था, गे और लेस्बियन सेक्स वॉज क्रिमिनलाइज्ड, राइट, गे मैरिजेस वर बैंड, राइट. तो वहां पे भी सोशल एक्सक्लूजन होगा, पूरा सोशल इंस्टीट्यूशन पार्टिसिपेशन नहीं हुआ. तो सोशल एक्सक्लूजन इज नॉट ए चॉइस, इट इज अ कंस्ट्रेंट, इट इज अ कोअर्शन, एंड इट ड्यू टू दिस कोअर्शन वेरियस काइंड ऑफ डिसएडवांटेजेस आर एक्सटेंडेड टू पीपल, वेरियस काइंड ऑफ डिस्क्रिमिनेशन आर एक्सटेंडेड टू पीपल, इट लीड्स टू देयर मार्जिनलाइजेशन, राइट, ड्यू टू लैक ऑफ फुल पार्टिसिपेशन इन सोसाइटी. बिकॉज इफ यू आर फुली पार्टिसिपेटिंग इन सोसाइटी, इट विल गिव यू वेरियस एडवांटेजेस, यू आर पार्टिसिपेटिंग पॉलिटिकली, सोशली, इकोनॉमिकली. And if you're not able to participate fully in society, it will disadvantage you to a large extent. So that is why we have to study social exclusion, because it is not only about economic deprivations, it is about other forms of deprivation, segregation and exclusions as well, right? Ek last chota sa topic dete hain. This is social exclusion. Another is people who are excluding themselves, right? वहां पे बेसिकली हम स्टेटस से ही लिंक करेंगे जो हमने वेबर में पढ़ा था. सी नाउ विल बी डिस्कसिंग द लास्ट सेक्शन ऑफ दिस लेक्चर एंड विल बी स्टडिंग अबाउट द पीपल हु आर एक्सक्लूडिंग देमसेल्स फ्रॉम द सोसाइटी, राइट. नाउ आई वोंट कॉल दिस सोशल एक्सक्लूजन. सोशल एक्सक्लूजन इज कोअर्सिव इन नेचर, राइट. सोशल एक्सक्लूजन लीड्स टू discrimination, marginalization and various kind of deprivations, right. It leads to extension of various kind of disadvantages to the people who are socially excluded. theek hai. Now people who are excluding themselves from the society, they are doing it through their own volition, voluntarily, through their own choice, right. They are making an autonomous decisions, right. Through their own free will and agency, they are doing this. Right. So it is not related to marginalization, deprivation or disadvantages. And the concept of social exclusion was specially conceptualized and formulated in sociology to study marginalization, discrimination and deprivations. ठीक है. Now this is one of the line that was given, I think, in Giddens. I am not able to remember which book I studied, right? But mostly I think it was given in Giddens, but it is not conceptually right. ठीक है. See, most of the social, it is a good line, so you could write it down. Most of the social exclusion is due to coercion or constraint, and it happens at the bottom, right? This is true. Whereas people who are excluding themselves, right, they belong to the top strata. This is also true, right? Most of them, they belong to the top strata who are excluding themselves, right? Then they are doing it through their own choice, agency and free will, right? This is correct. Lekin book mein kya likha hua hai ki most of the social exclusion is due to coercion or constraint. It happens at the bottom, right? Whereas the exclusion which happens at the top strata of the society, right, which happens through the top set of the society, it is through their own willingness and choice and free will, right? See, we want, it is not technically or conceptually right to call it social exclusion at the top. Social exclusion as a sociological terminology was evolved with a certain context, with a certain aim and objective in mind, to study marginalization, deprivation, right? Because poverty as a concept had some limitations, so that is why social exclusion as a concept emerged. And it was emerged especially in France and European societies, I think during 1980s, so as to integrate or to engage
दीज एक्सक्लूडेड कम्युनिटी इन टू द प्रोसेस ऑफ सोशल इंक्लूजन. ठीक है, एनीवेज सो यू कुड स्टार्ट इट लाइक दिस, दिस इज अ गुड पॉइंट. अनदर पॉइंट इज, जब हमने आर के मर्टन में पढ़ा था डेवियंस, उसमें हमने पांच कैटेगरी देखी थी और उसमें से एक कैटेगरी थी रिट्रीटिस्ट की. रिट्रीटिस्ट मैंने बोला था कि दोज हु रिजेक्ट कल्चरली डिफाइंड गोल्स, दोज हु रिजेक्ट द सोसाइटल गोल्स एज वेल एज द इंस्टीट्यूशनल मीन्स अवेलेबल टू अचीव दिस गोल्स, राइट? सो दे रिजेक्ट बोथ द गोल्स एज वेल एज द मीन्स, दैट इज वाई दे आर नोन एज डेवियंट्स. They, because they have rejected the societal goals and the societal means, they have rejected the societal values, right? So these people, they retreat and they drop out or retreat from society, thereby excluding themselves. For example, alcoholics, drug addicts, pariahs, gypsies, vagabonds, right? So these people are also socially excluding themselves. Again, this statement is only partially true, right? They are socially excluding themselves. This is a reaction to their social exclusion. So right, so this statement is also partially correct. You could include it in your answer, right? Because this sounds logical, but technically or conceptually, this statement is not correct. Why? Because these people, they were at one point of time, जब हमने पढ़ा था, they were willing to pursue these mainstream goals and these societal goals, culturally defined goals through the appropriate institutional means. But even after their efforts, they were not able to achieve these goals, right? And thereby they took, it was kind of a coercion, or they had no choice, but they took a decision to completely retreat or drop out from the society. It was a sense of resignation due to various failures, right? So they completely dropped out, retreated from the society, and they started engaging in alcoholism. They become drug addicts or pariahs or gypsies or vagabonds, right? See, gypsies are anyway not properly integrated in the society. So that is their culture. That is, so this is only partially true. There is a sense of free will there, for example, when we talk about gypsies, but there is a sense of, you could say, failure, resignation, which was due to their exclusion, right? So this is partially correct, it is not totally correct, but you could write it down. This is logically correct from the point of view of writing an answer, right? Okay. Then, now let us talk about, see, certain sects and cults also reject mainstream values, norms, right, and form their own autonomous cultural islands. Certain sects and cults which emerged, they rejected the mainstream religion, mainstream societal goals, mainstream societal values and norms. And they formed their own communities, right? Gated communities. They cocooned themselves. They isolated themselves. And they're living as per their own ethos, values and norms, right? The sects and cults, right? Aur isme main example dena chahunga Osho ka, right? Osho emerged as a major threat to the American social and political institutions, right? Especially the American political establishment was quite worried about the various, you could say, activities of Osho, right? I think he was one of the most brilliant philosophers along with Krishnamurti, right, that I came across YouTube, right? I think if you come across it, it's a beautiful channel, right? Osho International, right? So it will give you a certain sense of peace, calm, which is it is required to a large extent while preparing for UPSC, to have that stable, calm mindset, right? You will be able to remember this statement while you will be sitting for prelims, right? Because you have to have a certain sense of calm, right? And also, in, especially in interview also, right? Because that is a quite, you could say, nervous as well as excitement-based situation, right? So you need to have certain sort of composer calm, right? So you could try to listen to Osho, or there is a Stoic channel as well, right? You could try to follow Stoicism. So it will give you a kind of perspective, calm and stable mindset, right? With which you would be able to take more better decisions, right? Especially in preparation. Theek hai? So I think there was one more sadhu, proclaimed saint in India who wanted to establish his own island, right? Nityanand, theek hai? So that sort of thing I'm talking about, right? So Osho emerged as a major threat to the notions of Christianity, right? He attacked almost all the religions of the world, including Hinduism as well, right?
एंड व्हेन ही वाज प्रीचिंग इन यूएसए राइट द चर्च एंड द स्टेट राइट दे गॉट वेरी वरीड अबाउट हिज प्रीचिंग्स राइट सो दिस इज द काइंड ऑफ थिंग आई एम टॉकिंग अबाउट सो वी आर एक्सक्लूडिंग देमसेल्फ फ्रॉम द मेनस्ट्रीम वैल्यूज एंड नॉर्म्स जी एस गुरे बात करते हैं साधुज की राइट साधुज टेक अ वॉलंटरी डिसीजन थ्रू देयर ओन वॉइस ओन वॉल्यूशन और चॉइस टू सोशली एक्सक्लूड देमसेल्फ फ्रॉम द पार्टिसिपेशन इन सोसाइटी और फिर चले जाते हो साधना पे मेडिटेशन पे राइट दे रेनंशिएट द वर्ल्ड दे प्रैक्टिस ऑस्टेरिटीज ठीक है वाइल गोइंग टू द फॉरेस्ट वनप्रस्थ आश्रम इवन वाइल स्टेइंग इन द सोसाइटी दे आर नॉट कनेक्टेड राइट जो मोह माया से ऊपर उठ चुके हो राइट तो साधुज सो साधुज आर नॉट एक्चुअली यू कुड इंक्लूड यू कैन नॉट इंक्लूड देम इन सोशल एक्सक्लूजन बेटर कैटेगरी इन विच यू शुड बी एक्सक्लूडिंग देम इज इन द पीपल हु आर एक्सक्लूडिंग देमसेल्व्स फ्रॉम द सोसाइटी राइट एंड वन ऑफ द बेस्ट एग्जाम्पल्स विच आर रिलेटेड टू द पीपल राइट आई सेड दैट सोशल एक्सक्लूजन विच इज थ्रू ऑन वॉल्यूशन चॉइस एंड फ्री विल इट हैपन्स एट द टॉप स्टेटा which is done by elites right now let us try to study about elites see I have already talked about it when I was discussing Weber's class status and party and when I was discussing about status I talked about elites right humne dekha tha elites they constitute a status based in group right it is a in group right so this in group it is a closed group this closed group it is exclusive to its members only right so there is a restriction on entry of outsiders theek hai especially the super rich you will see और ब्राह्मिन्स एट वन पॉइंट ऑफ टाइम दे कंस्टिट्यूटेड अ स्टेटस ग्रुप राइट द टॉप मोस्ट स्ट्रेटा एंड नो वन वॉज अलाउड टू एंटर इन टू द रैंक्स ऑफ द ब्राह्मिन्स एंड स्पेशली हेयर ऑल्सो एलिट्स दे कंस्टिट्यूट अ क्लोज ग्रुप राइट दीज आर द सुपर रिच तो सिंस दे कंस्टिट्यूट अ क्लोज ग्रुप राइट दे हैव अ वर्ल्ड ऑफ दे लिव इन अ वर्ल्ड ऑफ देयर ओन राइट दे लिव इन अ वर्ल्ड ऑफ देयर ओन दे आर नॉट पार्टिसिपेटिंग इन सोशल इंटरेक्शंस राइट दैट इज अ काइंड ऑफ अ they are excluding themselves socially from the rest of the society because they are elites they are place themselves above the rest of the society right 99.99% of the society especially theek hai so they are excluding themselves from the social interaction social intercourse right aur aapko dekhne ko milega right so for example these elites they form a closed private realm right which is largely separated from the rest of the society right for example they own private islands are owned by the super rich right they have their own islands right they have their own spaces residential places ki baat karte hain right when you look in at the residential places of the super rich right it was they are surrounded by high boundary walls and security checkpoints right so they are excluding themselves right lack of interaction or integration with the rest of the society theek hai Now anyone could come to my home. You just have to ring a bell, right? So this is not the case here, right? And especially, आप देखो central Delhi में जाओ और especially जो embassy area है, वहाँ पे जो ambassador के houses located हैं, that is kind of a residential segregation, right? वहाँ पे आप MPs के देखो, right? That वहाँ पे security checkpoints देखो, right? People are not allowed to enter these, right? देर इज वहां पर एक जाति एक सेंस ऑफ फील आती है कि दीज आर दीज होम्स आर एक्सक्लूसिव इन नेचर राइट दीज पीपल डो नॉट इंटरेक्ट विद द आउटसाइड वर्ल्ड एज सच ठीक है राइट सो दीज पीपल दे फॉर्म पार्ट ऑफ एक्सक्लूसिव इलीट क्लब्स राइट एंड दी द चिल्ड्रन और दीज पीपल और द इंडिविजुअल्स बिलोंगिंग टू द सुपर रिच और द इलीट्स राइट रिच नॉट ओनली रिलेटेड टू इंडस्ट्रियलिस्ट राइट हम बाकी भी पढ़ेंगे They marry within the group, right? Their children marry amongst each other, right? So there is a sense of endogamy also between them, right? So there is a very small strata of the society which is marrying amongst each other, right? So there is a lack of social interaction with or social intercourse, right? For example, institution is a marriage of social interaction and social intercourse. So that is limited here, right? So these people, they meet each other during expensive parties, limited to these people only and events for example during horse racing events they meet with each other right they form exclusive social cultural clubs right interaction among these people amongst each other also takes place on TV screens and in the news debates right not the news debates of the contemporary media I'm talking about
इट इज अ थिंग ऑफ द पास्ट राइट, नॉट द कंटेम्पररी मीडिया राइट. कंटेम्पररी मीडिया इज अ सर्कस. सो देयर इज अ इंटरेक्शन अमंग दिस एलीट ऑन द टीवी स्क्रीन्स एंड इन द न्यूज डिबेट राइट. इंस्टेड ऑफ पब्लिक स्कूल दे सेंड देयर चिल्ड्रन टू प्राइवेट स्कूल्स मेंट फॉर द चिल्ड्रन ऑफ एलीट्स ओनली. For example, if you see the case of Doon School in India, right? It is exclusively reserved for these elite people, the super rich, right? I think Rahul Gandhi studied from here, the Doon School, right? So you could see and connect. They don't visit to public hospitals, right? They have their own private doctors, theek hai? Now, my main argument would again be ki these does not constitute social exclusion, right? Rather, these people are socially excluding themselves through their own volition, choice and free will. And second point I want to argue, right, even though they are socially excluding themselves, they are dominating and controlling the economic, social and political institutions. Right? It is not as if any sort of social exclusion is acting on them and they are not able to make to take advantages of these social, economic and political institutions. In fact, they are dominating and controlling these social, economic and political institutions, and that is the reason why these should not be included in social exclusion criteria. Right, one of the best scholars that you should be quoting while you'll be talking about elites, kabhi bhi elites ki baat aati hai, yeah, people are excluding themselves in the society, I think he's one of the best scholar that you should absolutely be quoting, right? C. Wright Mills. He says, he talks about the trinity of elites, right? Trinity of elites in USA, right? He says, the elites are constituted by the topmost industrialists, right? The topmost politicians and the high ranking or topmost military officers or military generals, right? So these people, they constitute a section of elites, right? So all these things are valid for them. तो बोलते हैं ये जो elites हैं, इनके बीच में nexus है, collusion है, wherein they are aiding each other, wherein they are benefiting each other, right? Pierre Bourdieu के concept से भी link करो, economic, social और cultural capital, they enjoy economic, social and cultural capital, they dominate these economic, social and political institutions, right? So, अब see this is a very beautiful quote, right? They are not controlling the social, economic, political institutions of their own country. No, he says they guide the destiny and they shape the events of not only their own country, right? He's talking about America, right? He's writing about the USA society, but they also shape the destiny and shape the events of the entire world, right? These elites who are specially there in USA, right? They are shaping the destiny of the entire world. Okay. So this is what I wanted to talk about. For example, these elites, how they do control the economy? It is the industrialists who are steering the economy or generating jobs and employment and doing various kind of projects, right? For example, Ambanis and Adanis in India. Okay. They are shaping politics as well, engaged in lobbying, contributing to the party funds, shaping the discourse in the media also. They are owning the media. Most of the media houses in India, they are owned by these elites only. Right? These big industrialists. Right? Abhi aapko NDTV ka case bhi sunne mein aaya hoga, right? Adani owned a piece of that, right? So, anyways. Socially, they are also shaping the entire discourse, right? So this was social exclusion. There is one more lecture which is left relating to social stratification. I'll be talking about social mobility and open and closed systems of stratification. Right? So that would be the last lecture, right? And after that, in 4 to 5 or maybe 6 days, I'll be covering religion, right? So that is that's not a big chapter, right? This was the one of the biggest chapter, stratification. थिंकर्स तो सबसे बड़ा है ही, और आई थिंक इतना ही टाइम मेरे को जितना स्ट्रेटिफिकेशन कवर करने में लगा है, उतना ही टाइम मेरे को लगेगा पॉलिटिक्स चैप्टर कवर करने में. दैट इज़ उसमें भी काफ़ी डाइवर्स टॉपिक्स हैं, राइट? इसके अलावा रिलीजन, फैमिली और सोशल चेंज बहुत ईजीली इट इज़ क्वाइट ईजी फॉर मी टू गो थ्रू दीज चैप्टर्स, राइट? सो इन नेक्स्ट लेक्चर आई विल बी टॉकिंग अबाउट सोशल मोबिलिटी एंड ओपन एंड क्लोज सिस्टम्स ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन.